हमारे किचन स्वाद लाजवाब में दोस्तों आप सभी का सब्सक्राइब कीजिए स्वाद लाजवाब चैनल को और इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए जिससे मेरे हर वीडियोस के अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंच। हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय किचन। दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही सिंपल एक स्नैक्स की रेसिपी जो बच्चों से लेके बड़ों को सभी को बहुत ही पसंद आएगी। ये आप फ्रेंड्स बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में या टी टाइम स्नैक्स के रूप में भी सर्व कर सकते हैं। तो आइए इस टी टाइम स्नैक्स की रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए हमें पोहा चाहिए 200 ग्राम। मैंने यहाँ मूंगफली ली है 50 ग्राम के करीब। कुकिंग ऑयल मैंने यहाँ 3 टेबलस्पून लिया है। चीनी हम लेंगे 1 टेबलस्पून। नमक हम यूज़ करेंगे स्वाद अनुसार। और चाहिए सौंफ, मैंने 1.5 टेबलस्पून लिया है। 2 सूखी मिर्च और 3 हरी मिर्च हमें ले। फ्रेंड्स हमने कढ़ाई को गरम कर लिया है। अब हम उसमें तेल ऐड कर देंगे। तेल जब भी गरम हो जाए अच्छे से प्रॉपरली जब गरम हो जाए तब हम उसमें पीनट्स को ऐड करके हल्का लाइट ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। पीनट्स हुए कि नहीं हुए ये पहचानने के लिए देखिएगा उसका कलर हल्का सा चेंज हो चुका है। देखिए हमारे पीनट्स ऑलमोस्ट डन है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स ये बहुत ही सिंपल एवं ईजी रेसिपी है, आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिए, आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स अब इसी तेल में हम टेम्परिंग के लिए जो सूखी मिर्च, सौंफ और हरी मिर्च ली थी उसे ऐड करके हल्का सा फ्राई करेंगे। जब एक अच्छा सा एरोमा निकलने लगे तब हम जो फ्लैटेंड राइस व पोहे लिए थे वो इसमें ऐड करेंगे। अच्छे से मिला लीजिए, ऑयल्स के साथ इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। हमें इसे लो से मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है। अब इसे ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं पकाएं, ये नहीं तो जलने के चांसेस हैं। हम इसे 8 से 10 मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, फ्राई करेंगे। आप समझेंगे कि पोहे हुए हैं या नहीं हुए हैं। देखिएगा इसका कलर हल्का सा चेंज हुआ है। जब ये 80% हुए हैं होंगे तब हम इसमें सॉल्ट एवं शुगर ऐड करेंगे और जो फ्राई किए हुए पीनट्स थे वो हम इसमें ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे हम 5 से 6 मिनट के लिए और फ्राई करेंगे जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। आप कैसे पहचानेंगे जे फ्लैटेंड राइस व पोहा क्रिस्पी हुए हैं कि नहीं? एक प्लेट में आप इसे थोड़ा सा निकाल लीजिए। जब ये आसानी से टूट जाए तभी आप समझेंगे जे हमारा पोहा बिल्कुल रेडी है। हमारे चिवड़ा पोहा फ्राई बिल्कुल रेडी है। देखिए मैंने एक प्लेट में निकाल के आपको तोड़ के दिखाया, ये इजीली से टूट जा रहे हैं तो हम समझेंगे ये बिल्कुल रेडी है। देखिए इसका कलर भी कितना सुंदर आ चुका है, इसका कलर हल्का सा चेंज हुआ है। ये बहुत ही डिलीशियस लग रहा है। अब बच्चों से लेके बड़ों को ये बहुत ही पसंद आएगा। फ्रेंड्स अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और आप इसे टी व कॉफ़ी के साथ इस मानसून में, इस बारिश के मौसम में सर्व कीजिए तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। बच्चों को भी ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी तो आप ज़रूर इसे मुझे कमेंट करके बताइए। और फ्रेंड्स ऐसे नए नए रेसिपीज़ के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और मेरी रेसिपीज़ को अपने फ्रेंड्स व रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए।